दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं डेनन। हमारे प्रिय मित्र ने इसको पहले से खोल के रखा हुआ है। हमने उनसे कहा था खोल के रखने के लिए। इसका जो मॉडल नंबर है आप देख सकते हैं, RCDN8। इस पे हम आज काम करेंगे। इसके अंदर ना 2 कनेक्टर हैं सप्लाई के, और वो कनेक्टर के पास ना सप्लाई लिखा हुआ है पहले से। आप देख सकते हैं यहाँ पे सब लिखा हुआ है, कहाँ पे कितनी वोल्ट आती है। ये इसका पावर सप्लाई का कनेक्टर है जो पावर सप्लाई से आता है। अभी जो है इसमें देखिए 1 2 3 4 ये पहले हमने चेंज कर चुके हैं। और ये जो है नो साउंड के फॉल्ट में है, तो इसका जो हमने PCM IC 9211 का जो कैपेसिटर है, ये सब लिखी था, हमने सब निकाल के रखे हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी हैं सब ऑलमोस्ट 10 मेगा फ्रॉड्स का है, 10 माइक्रो फ्रॉड 16 वोल्ट। और ये जो है ना ये थोड़ा सा अलग है, 47 माइक्रो फ्रॉड का कैपेसिटर है। और ये 10 और ये 22। यहाँ पे जो 2 कैपेसिटर आप देख रहे हैं ना, ये 22 माइक्रो फ्रॉड का कैपेसिटर है। और ये साइड में है 10 के लगे हुए हैं बाकी सब। हम इसको जो है थोड़ा सा क्लीन करेंगे पहले। बहुत सारे ब्लैक लीकेज वगैरह है, साफ़ करेंगे। साफ़ करके फिर काम करेंगे। पर्टिकुलर जो ये PCM IC है 9211, यहाँ पे बहुत ज़्यादा है कंडेंसर लीक होने की वजह से, तो इसको हम पहले क्लीन करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसको कैपेसिटर जो है ऑलरेडी सब क्लीन करके लगा दिया है। 10 22 10, ये भी 10। अभी हम इसको फिट करेंगे।
अभी ये जो है पूरी तरीके से हमने स्क्रू वगैरह लगा दिए हैं, फिट है। थोड़ा सा कुछ वोल्टेज वगैरह है, ज़रा चेक कर लेते हैं। जो कॉमन वोल्टेजेस हैं, 12 वोल्ट है, 15 वोल्ट है, 18 वोल्ट है, 8 वोल्ट प्लस माइनस ये भी है। आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मेरा कैमरा ऊपर है, कम दिखाई देगा पर दिखाई देगा। आप ये भी ओके है, ठीक है। थोड़ा सा 19-20 चलता है, लेकिन काम करेगा। मेरे हिसाब से आवाज़ आनी चाहिए। अभी ये भी है, ठीक है। इस जगह पे भी ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम। ये भी ठीक है, कोई इशू नहीं है। ये भी ओके। अब जो है हम इसमें डिवाइस तो कुछ है नहीं कनेक्ट करने के लिए। ये भी ठीक है, ये भी ओके। अभी हम इसमें स्पीकर कनेक्ट करेंगे। ठीक है, स्पीकर कनेक्ट करेंगे और एफएम रेडियो का हम आनंद लेंगे। देखते हैं एफएम पे इस वक्त कौन सा सॉन्ग चल रहा है। ये हमने माइनस प्लस, ठीक है। फिटिंग तो हो जाएगा कि वो भी कर, फिटिंग हो